दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग A10s मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकाल देना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर को खींचना नहीं है क्योंकि इसका जो फिंगर का जैक होता है वो मेन बोर्ड वाला लगा होता है, तो वो जैक निकाल दे और इसको एक साइड पर रख दे। अब इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेच है सारे पेच खोल ले। इसमें जो आपको ये ब्लैक कलर का कवर दिखाई दे रहा है छोटा सा, इसी में आपका लाउड स्पीकर होता है। तो पेच उतारने के बाद इसका ये कवर हटा दे। दोस्तों इसके सारे पेज खोलने, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। तो दोस्तों ये इसका लाउड स्पीकर वाला कवर है, इसमें लाउड स्पीकर लगा है, तो आपको ये पूरा लाउड स्पीकर वाला जो कवर है ये नया लगाना होगा। नया कवर इस पर रखकर जब ये इसी तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर इस पर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। बैक कवर लगाने से पहले फिंगर का जो रिबन का जैक होता है वो मेन बोर्ड पे लगा ले और इस पर बैक कवर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। बैक कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।